मिट्टू मिट्टू मिट्टू। ये है जी सन कनौर का पेड़ है जी, ब्रीडर पेड़ है और इसका जो है ना पूरा साल ब्रीड करता है ये। इसके अलावा ये बहुत लविंग और केयरिंग होता है ये आपके जो है ना मतलब के हाथ पे बैठ जाता है। इसको आप जो बातें करें उसके हिसाब से बातें करता है, चीज़ों से खेलता है।